ओ भगवान, इतनी गर्मी पड़ रही है। ओहो, देखती हूँ। रुको, अच्छा कोई जुगाड़ देख रही है अभी। ये भगवान, इतनी गर्मी पड़ रही है। आज मिल गया जुगाड़। अब क्या कर रही, काट रही इसको, देखो ये काट दिया उसने। अब वो बैग से निकालेगी चाकू, वो कैंची है, काट रही है। ये क्या गजब बना दिया इसने, गजब की पंखी, वाह। अब लग गर्मी, आजा अभी तुझे बताता हूँ। लाइक करो दोस्तों।